दोस्तों ये जो आप देख पा रहे हैं टीवीएस अपाचे आरटीआर बाइक का इंजन है। इंजन में क्रैंकशाफ्ट की रोड के साउंड होने के कारण कनेक्टिंग रोड को हमें चेंज कराना होता है और कनेक्टिंग रोड के कटे होने के कारण रोड सेट को हमें चेंज कराना होगा। और इसके बाद ये इसका गियर बॉक्स है, गियर बॉक्स को हमें बाहर निकालना होगा क्योंकि पिस्टन इसका क्रैंक के अंदर की साइड जाम हुआ है। क्रैंक को बाहर निकालने के लिए क्रैंक को हमें बाहर निकालना होगा। पहले इसके गियर बॉक्स को हमें अनबॉक्स करना होगा। तो चलिए गियर बॉक्स को बाहर निकालने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए, ये इसकी सिलेक्टर की पत्ती दी गई है। सिलेक्टर पत्ती को हमें बाहर निकालना होगा। ये देखिए, ये इसके गियरों की सिलेक्टर पत्ती है। इसके बाद गियर शाफ्ट की रोड को हमें बाहर निकालना होगा। ये देखिए, ये इसके सिलेक्टर की पिन दी गई है। सिलेक्टर पिन को बाहर निकालने के बाद दोनों साइड से सिलेक्टर पत्तियों को हमें बाहर निकालना होता है। और ये इसका गियरों का सिलेक्टर है। गियरों के सिलेक्टर को हमें बाहर निकालना होगा। इसके बाद इसकी गियर बॉक्स की गरारियों को बाहर निकालने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए, ये इसका कंप्लीट गियर बॉक्स है। गियर बॉक्स को हमें बाहर निकालना होता है और इसके बाद आगे की फिटिंग हम आपको बताते हैं। ये देखिए, यहाँ पर एक वार्सल दिया गया है और एक वार्सल यहाँ पर दिया होता है। दोनों वार्सलों को हमें बाहर निकालना होगा। ये देखिए, ये इस साइड का वार्सल दिया गया है और इस वार्सल को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होता है। लिक्विड है। ये देखिए, ऑयल पंप गरारी को बाहर निकालने के बाद क्रैंकशाफ्ट रोड को हमें बाहर निकालना होगा। देखिए, ये इसकी ऑयल पंप गरारी है। ऑयल पंप गरारी को हमें बाहर निकालना होता है और इसके बाद इसके अंदर की साइड एक पिन दी गई है। इस पिन को हमें अलग करना होता है। इसके बाद इसकी क्रैंकशाफ्ट की रोड को बाहर निकालने का तरीका हम आपको बताते हैं। ये देखिए दोस्तों, क्रैंकशाफ्ट इसकी बाहर निकल चुकी है। इसके बाद क्रैंकशाफ्ट की इस रोड को हमें चेंज कराना होगा और इसके पिस्टन को हमें चेंज कराना होता है। दोस्तों, जो टीवीएस अपाचे आरटीआर बाइक के क्रैंकशाफ्ट इंजन रिपेयर की फिटिंग का वीडियो था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ ही बेल आइकन की घंटी वाला बटन जरूर दबाएं जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक